के सिकराय से इस वक्त की बड़ी खबर। स्कूल के कार्यालय में कुर्सी पर बैठकर नींद की झपकी के साथ खर्राटे लेते नजर आए प्रधानाचार्य लालचंद। कार्यालय में कुर्सी पर सोते हुए प्रधानाचार्य का वीडियो तेजी से हो रहा है वायरल। राजकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय मोरेड गांव का है पूरा मामला। प्रधानाचार्य ने सफाई देते हुए वीडियो बताया पुराना। शिक्षा की अलग जगाने वाले ही सोए गहरी नींद में, बच्चों का भविष्य अंधकार में। ब्यूरो रिपोर्ट।